ओके Yes, सो sir. इसमें टॉपिक जो है बेसिकली दैट डील्स विद द म्यूटेशन एंड द रिपेयर मैकेनिज्म। इनमें हम तीन डिफरेंट स्टेप्स में बात करेंगे। पहले म्यूटेजेंस कार्सिनोजेंस की बात करेंगे, फिर हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ म्यूटेशंस की, फिर बात करेंगे रिपेयर मैकेनिज्म्स की। और कुछ चीज़ें बेसिक हैं जो गालिबन आप ऑलरेडी जानते भी होंगे, बट आई वो हैव डेली टू आप क्लास डिस्कस। में तो भी हैं। आप माइक म्यूट कर दें, जिनकी क्लास मिस है वो माइक म्यूट कर दें। So what is actually mutation? Any abrupt change in the DNA sequence is referred as mutation. और अगर प्रोटीन के स्ट्रक्चर को देखा जाए तो म्यूटेशंस हैज टू बी रिपेयर्ड, अदरवाइज जो है म्यूटेशन विद द पैसेज ऑफ टाइम अगर अकोमुलेट होती रहे तो वो सेल जो है वो कैंसर डेवलपमेंट या एबनॉर्मल ग्रोथ की तरफ चला जाता है। डीएनए की। सर, जी। आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। जी, आपको ही काम आ रही है या सबको काम आ रही है? जी, बाकी लोग बोलें जी। सर ठीक आ रही है। लेकिन जिनको आवाज़ कम आ रही है वो फिर कोई अपना हैंड्स फ्री वगैरह का कोई जो है ना बंदोबस्त करे। मेरे एंड के ऊपर वॉल्यूम हैज़ नो इशू एट ऑल। मेरे एंड के ऊपर जितनी मैक्सिमम वॉल्यूम मेरा जो वॉल्यूम मीटर शो कर रहा है दैट इज़ देयर, और बाकी लोगों को वॉल्यूम ठीक, आवाज़ ठीक आ रही है। आप अपने सिस्टम की या मोबाइल फ़ोन की सेटिंग्स देखिए। ओके, सो सेल्स की अगर टाइप्स की बात करें, देयर आर टू टाइप्स ऑफ सेल्स। एक सोमेटिक सेल्स होते हैं, एक जर्म सेल्स होते हैं। सोमेटिक सेल की म्यूटेशन जो है वो अगर मौजूद हो सोमेटिक सेल्स में तो वो लोकलाइज्ड म्यूटेशन होती है। दैट मीन्स अगर स्किन सेल में म्यूटेशन है तो वो स्किन सेल में ही होगी। और जर्म सेल म्यूटेशन जो है, वंस इट passes into the germ cells, then ultimately those germ cells are going to make a zygote and ultimately an individual. In that particular case वो mutation a complete individual में जो है वो carry की करेगी। So that becomes more severe because this mutation will definitely affect the organism as a whole. अगर म्यूटेजेंस के हवाले से बात की जाए तो आपके सामने जो है ये दो पिक्चर्स हैं। दीज कंटेन मोस्ट ऑफ द डेली लाइफ जो कंपोनेंट्स हैं ऑफ योर, which is part of your daily life, like toothpaste is also included in it. So these soaps or fragrances or beauty products, they are supplemented or they contain large amounts of chemicals which are toxic for the cells. अब जो toxicity की बात की जाती है, toxicity can directly affect the DNA, which may lead towards the mutations or carcinogenic activities. म्यूटेजेंस और कार्सिनोजेंस में दो मेजर, एक डेफिनेशन वाइज डिफरेंस ये है कि म्यूटेजेंस आर दोज एजेंट्स व्हिच कैन कॉज म्यूटेशंस एंड कार्सिनोजेंस आर दोज एजेंट्स व्हिच कॉजेस कैंसर. So these are two different things. Mutagens may lead towards cancer development, but not always. Like अगर हम mutagens की बात करें, we have radiations as mutagens, we have chemicals as mutagens, and we have like viruses as mutagens. Radiations में if you can think about X-rays, gamma rays और UV rays. X-rays आपने जो है कभी अपनी लाइफ स्पैन में एक्सरे करवाने का इत्तेफाक हुआ होगा. जस्ट थिंक अबाउट द टाइम ऑफ एक्सपोजर टू एक्सरेज. जो टेक्नीशियन है वो कहता है जी आपको मैं जब कहूँगा तो सांस रोक लीजिएगा और जब मैं कहूँगा तो सांस बहाल कर लीजिएगा. दिस इज़ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड एंड लेट्स से मिली सेकेंड, जिसमें वो आपका जो है एक्सरेज से एक्सपोज करता है. High dose X-rays and prolonged exposure to the X-rays will become mutagenic और ये डीएनए के ऊपर असरअंदाज होता है. यूवी रेज आर हाईली म्यूटाजेनिक. इसकी अभी आगे चल के एक एग्जांपल की बात करूंगा. आप केमिकल्स की बात करें, डीएनए कंटेन्स नाइट्रोजन. सो नाइट्रोजन और सल्फर कंटेनिंग केमिकल्स जो हैं दे हैव द पोटेंशियल टू इंट्रोड्यूस म्यूटेशन विद इन द सेल. लाइक डाईमिथाइल सल्फेट, सल्फर आ गया. नाइट्रोसमाइन, नाइट्रोजन आ गई. MNNG, मिथाइल नाइट्रो नाइट्रोसोग्वानिडीन. This is the chemical which has more or less similar structure with guanosine or guanidine. So it has the ability to replace guanidine in the DNA. फिर हम जब
बात करते हैं इंसेक्टिसाइड की, पेस्टिसाइड्स की, हैवी मेटल्स की, चिलीज की, नारकोटिक्स, स्पाइसेस, डाइस, these are all supplemented or all are responsible for mutations. अब अगर मैं सिंपली ये स्पाइसेस की बात करूँ या डाइस की बात करूँ, जिनको फूड कलर के तौर पे भी अगर मैं नाम ले सकता हूँ, दे कंटेन्स हैवी मेटल, और हैवी मेटल जो हैं, अगर केमिस्ट्री अपनी रिकॉल कीजिए, दे आर हाईली रिएक्टिव। और हमने पहले लेक्चर में बात की थी दैट डीएनए का स्ट्रक्चर ऐसा होता है कि नाइट्रोजनस बेस में या फिर शुगर में या फिर जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड है या शुगर फॉस्फेट बैकबोन है, वहाँ पे जो है रिएक्टिव मेटल एलिमेंट्स या आयंस हैं, दे कैन either remove the functional groups or they can attach the functional groups, causing mutations. So there are, this picture shows different 12 types of toxins which we should avoid in order to protect ourselves from different mutagenic effects. Then if we talk about viruses, आपने viruses के दो life cycles पढ़े हुए हैं, lytic and lysogenic. Lytic cycle is of no concern because lytic cycle leads towards the cell death. तो वहाँ पे तो जो है म्यूटेशन का सवाल ही नहीं पैदा होता। जब लाइसोजेनिक की बात की जाती है, लाइसोजेनिक में लेट्स सपोज अगर ये आपका डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है एंड देन देयर केम अप द this viral nucleic acid, and it has the ability to become integrated into the host cell genome. And if this insertion is in some regulatory region of any gene or in the transcribable portion of any gene, then it is going to affect the function of the gene. अगर रेगुलेटरी रीजन में है, या तो जीन को परमानेंटली स्विच ऑफ कर देगा या जीन को परमानेंटली स्विच ऑन कर देगा। अगर ट्रांसलेटेबल ट्रांसक्राइबेबल पोर्शन में है तो अल्टीमेटली प्रोटीन आरएनए का सीक्वेंस चेंज करेगा और प्रोटीन का सीक्वेंस चेंज करेगा। So lysogenic viruses, they can be mutagenic and they can even be carcinogenic. There are certain cancers which are attributed to these viruses, like I think if I'm not wrong, एक cervical cancer है और एक है papilloma. Human papilloma virus is responsible for that one. These viruses are held responsible for mutations for that particular reason. अगर आपको कोई रिसर्च आर्टिकल पढ़ना है तो 2016 एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है regarding the influenza virus और उसका potential to introduce the mutations in the human genome. ये नेचर के जो है जर्नल में मौजूद है. So if you have any question, you can ask. Otherwise, we proceed further. Okay. Mutations. एक्सक्यूज मी सर, जी. इंटरजेनिक के बारे में थोड़ा सा बताइए. इंटरजेनिक, Intergenic what? एनीथिंग इंटरजेनिक. नहीं, एनीथिंग नहीं है. अगर तो यहाँ कहीं लिखा हुआ है उसके कंटेक्स्ट में बात करूँगा. अगर तो आप जीन लेवल की बात कर रहे हैं then that is something else. कंप्लीट क्वेश्चन करें, उसके बाद बात करेंगे इस पर. जीन्स के बारे में बता दें. इंटरजेनिक जो टर्म है स्पेसिफिकली इसका मीन हम ये वायरसेस के बारे में कैसे लेंगे, मतलब लिटिक साइकिल या लाइसोजेनिक साइकिल. इसको मैं फिर बाद में एड्रेस करता हूँ आपके इस क्वेश्चन को. ठीक है. ठीक. सो कमिंग टू द म्यूटेशन, बिकॉज हमने सिर्फ म्यूटेशन और रिपेयर मैकेनिज्म की बात करनी है, बिकॉज mutations are reversible in the cell, and if any carcinogen leads or causes the cell to turn cancerous cell, then there is problem which cannot be reversed. Mutations को अगर हम broadly देखें तो there are micromutations and there are macromutations. And as the name indicates, micromutations are also referred as point mutations. One or two bases are changed in this particular scenario. और बट ये वन और टू जो म्यूटेशंस हैं दे कैन बी डिजास्ट्रस. मैक्रोम्यूटेशंस जो हैं दे आर नॉर्मली एट द क्रोमोसोम लेवल. माइक्रोम्यूटेशन एट न्यूक्लियोटाइड लेवल, मैक्रोम्यूटेशन एट क्रोमोसोम लेवल. उसमें जो है क्रोमोसोमल ब्रेकेज इज आल्सो मैक्रोम्यूटेशन, एडिशन ऑफ और डिलीशन ऑफ द जीन्स और चंक्स ऑफ द डीएनए, or movement of large pieces of DNA from one chromosome to the other chromosome containing the genes. These all mutations, they are referred as macromutations.
अब ये मैंडेटरी नहीं है कि जब म्यूटेशन हो वो फिनोटिपिक इफेक्ट भी शो करे। अब यहाँ पे मैं अगर आपको एग्जांपल दूँ डाउन सिंड्रोम की, then you can see the individual and you can figure it out that the person is suffering from Down syndrome because here comes up the phenotypic effect। और अगर मैं पॉइंट म्यूटेशन की बात करूँ और उसमें जो है मैं सिकल सेल एनीमिया की बात करूँ, तो phenotypically there will be probably no symptoms or no signs that you can identify this person is suffering from sickle cell anemia। ऑन दी अदर हैंड अगर हम म्यूटेशंस की बात करें इन जीरोडर्मा पिगमेंटोसम, अगर आपने एल्बिनो लोग देखे हैं विच है वाइट स्किन और नो पिगमेंटेड स्किन, नो पिगमेंट्स इन द हेयर, एंड दे कैन नॉट tolerate the direct sunlight, तो दे आर द फिनोटिपिक इफेक्ट। सो फिनोटिपिक इफेक्ट हो भी सकता है म्यूटेशन का और फिनोटिपिक इफेक्ट नहीं भी हो सकता है। माइक्रोम्यूटेशंस आर of two types. They are referred as frame mutations and substitution mutations। किसी का माइक ऑन है, माइक म्यूट कर दीजिए प्लीज, मुझे जो है वो आवाज वापस आती है जी। फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन एंड सब्स्टिट्यूशन म्यूटेशंस। फ्रेम शिफ्ट लॉस और एडिशन, डिलीशन और एडिशन ऑफ वन और टू न्यूक्लियोटाइड्स। अभी हम देखते हैं हाउ इट शिफ्ट्स द फ्रेम। और सब्स्टिट्यूशन में एक पर्टिकुलर न्यूक्लियोटाइड, whether this is purine is replaced by a purine or pyrimidine is replaced by a pyrimidine, or in other scenario purine is replaced by pyrimidine or vice versa। These two mutations जिसमें purine अगर purine से replace हो, pyrimidine pyrimidine से replace हो, this is called as transition mutation। This is one type of substitution mutation। Transversion में purine is replaced by pyrimidine or vice versa। Now think about purine का size क्या है, pyrimidine का size क्या है। So if this mutation happens, तो basically जो topology है और जो structure है, physical structure है DNA का, that is going to be disturbed। बिकॉज जहाँ पे सिंगल रिंग्ड नाइट्रोजनस बेस को अकोमोडेट होना है, वहाँ पे अगर डबल रिंग नाइट्रोजनस बेस को अकोमोडेट करना पड़ेगा तो प्रॉब्लम बनेगी फॉर द डीएनए मॉलिक्यूल। We are talking about now frame shift mutations। This is one scenario। If you look at this particular ACA genetic code, इसमें हम बात करेंगे फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन की। कीप इन माइंड दिस इज ACA और उसके बाद नेक्स्ट जेनेटिक कोड CCA है। अगर इस C को डिलीट कर दिया जाए, देन जब हम ट्रांसक्रिप्शन की तरफ जाएंगे और ट्रांसलेशन की तरफ जाएंगे, so the genetic code will be totally changed। Now the next, after this deletion, the genetic code will be read as A and C। और नेक्स्ट जो जेनेटिक कोड CCA था, अब इसको जो है वो जेनेटिक कोड बनेगा CAT एंड सो ऑन। दैट मीन्स फ्रॉम द पॉइंट ऑफ म्यूटेशन डाउनस्ट्रीम जितने भी न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस हैं या जेनेटिक कोड्स हैं, they are totally changed। So that is an indication that from the point of mutation, whether this is addition or this is deletion, the total frame is shifted। And from the point of mutation you can see the downstream जितने भी अमाइनो एसिड्स हैं वो सब के सब यहाँ पे चेंज हो गए हैं। So frame shift mutation, they cause significant and big change in the protein because from the point of mutation downstream जितने अमाइनो एसिड्स हैं they are going to be changed। Then comes up the substitution mutation। In this particular case, C is replaced by T। और अगर आप इस पर्टिकुलर पॉइंट को देखें, सिस्टीन इज रिप्लेस्ड बाय टायरोसिन एंड डाउनस्ट्रीम अगर देखें देयर इज नो चेंज एट ऑल। सो सब्स्टिट्यूशन म्यूटेशन मे बी silent mutations or they may cause single amino acid change। In this particular example of transition, we see that cysteine is replaced by tyrosine, whereas in case of transversion, if we come here, this C is being replaced by A, and again cysteine is replaced by phenylalanine। अब ये हम जो बात करते हैं कि एक सिंगल अमाइनो एसिड चेंज होता है, दिस सिंगल अमाइनो एसिड चेंज may lead to a structural distortion of the protein। अगर आपने previously पढ़ा है अमाइनो एसिड की types, there are acidic amino acids, there are basic amino acids, and there are neutral amino acids, positively charged, negatively charged, and neutral amino acids। ये जो charged amino acids हैं, they are involved in
secondary structure or tertiary structure formation of the protein structure. और अगर एक particular amino acid missing है तो protein folding is going to be disturbed. अब अगर हम ट्रांजिशन को ट्रांसवर्शंस को कंपेयर करें तो ट्रांसवर्शंस जो हैं दे टेंड टू कॉज ग्रेटर चेंज. जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि ट्रांजिशन आर लाइक नॉट, they may be transition may be the silent mutations, but transitions versus transversions are more disastrous. This table on this side, it summarizes all types of mutations. If you look here at the top, this is the original sequence and single base substitution. This is substitution. This is not going to be addition or deletion or frame shift. A is this C is replaced by A, or is replaced by G, or it is at this point this U is replaced by A. So all these three are substitution mutation, which leads to three different results: synonymous mutations, non-synonymous mutations और nonsense mutations. अब synonymous mutations को हम silent mutations भी कह सकते हैं, because इस substitution से प्रोटीन स्ट्रक्चर पे कोई फर्क नहीं पड़ता, अमाइनो एसिड चेंज नहीं होता. सो वी कॉल इट एज सिनोनिमस म्यूटेशन और साइलेंट म्यूटेशन. जब म्यूटेशन लीड्स टू अमाइनो एसिड चेंज वी कॉल इट एज नॉन सिनोनिमस म्यूटेशन. एंड इफ म्यूटेशन लीड्स टूवर्ड्स द ट्रांसलेशन टर्मिनेशन, कि अगर 30 अमाइनो एसिड की प्रोटीन थी, एक न्यूक्लियोटाइड चेंज होने से अमाइनो एसिड जो प्रोटीन है वो 10 अमाइनो एसिड के बाद जो है टर्मिनेट हो गई है, दैन दिस इज कॉल्ड एज नॉन-सेंस म्यूटेशन. और अगर हम बात करें इंसर्शन की और डिलीशन की, इसकी मैंने आपको बता दिया कि इट इज़ गोइंग टू कॉज टोटल अमाइनो एसिड चेंज फ्रॉम द पॉइंट वेयर द म्यूटेशन कम्स. इस पॉइंट से डाउनस्ट्रीम जितने भी हैं अमाइनो एसिड, दे आर गोइंग टू बी changed. One example which is mandatory to share here is sickle cell anemia. This is an example of transversion. If you look at this particular genetic code, this is GAA that codes for glutamate or glutamic acid. अगर इस A को transversion में replace कर दिया जाए with this U, now this is sequence of mRNA. म्यूटेशन जो हुई वो इस थायमीन की जगह पे यहाँ पे ए आ गया. सो पायरिमिडीन की जगह पे प्यूरिन is inserted in the DNA. अल्टीमेटली जेनेटिक कोड चेंज हो गया, अल्टीमेटली ग्लूटामेट की जगह पे वेलिन आ गया. अब ग्लूटामेट इज एन एसिटिक अमाइनो एसिड, वेयर एज न्यूट्रल नॉन पोलर अमाइनो एसिड आ गया. अल्टीमेटली जो ग्लोबिन प्रोटीन है उसकी फोल्डिंग डिस्टर्ब हो जाती है, और जब ये जाके रेड ब्लड सेल का पार्ट बनती है तो रेड ब्लड सेल्स दे बिकम सिकल शेप्ड. और इस एक सिंगल ट्रांसवर्शन म्यूटेशन का इम्पैक्ट अगर आप देखें, दिस इज नॉट ओनली ऑन द ऑक्सीजन सप्लाई और ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी. Look at this particular position that once mutant globin is there, it is responsible for breakdown of the cell. Red cells are sickle shaped and these cells are accumulated in the spleen, because spleen is the point और is the organ जहाँ पे जो red blood cells हैं recycled होते हैं. अगर स्प्लीन में जाके सिकल शेप सेल अकोमोडेट होते जाएंगे तो इट विल कॉज द ऑर्गन डैमेज, स्प्लीन डैमेज हो जाएगी. इस साइड पे आ जाइए, रेड ब्लड सेल ब्रेकडाउन हो रहा है, ब्रेकडाउन की वजह से अनीमिया होगा, अनीमिया की वजह से बॉडी की जो ऑक्सीजन कैपेसिटी है डिमांड वो पूरी नहीं होगी, हार्ट रेट इंक्रीज होगा, हार्ट फेलियर का चांस बन जाएगा. अनीमिया की वजह से वीकनेस हो जाएगी. अगर डेवलपमेंटल स्टेज है, इफ समबडी suffering from anemia is expecting and is going to give birth to any child, तो उस चाइल्ड की डेवलपमेंट जो होगी अल्टीमेटली उसकी जो है स्कल डेवलपमेंट के ऊपर इफेक्ट होगा. दैट इज द रीजन आयरन सप्लीमेंट्स आर गिवन ड्यूरिंग दैट प्रेगनेंसी टाइम. व्हेन वी टॉक अबाउट द शेप ऑफ द सेल, रेड ब्लड सेल्स आर सिकल शेप्ड, और आपने पढ़ा हुआ है कैपिलरीज में सेल्स जो हैं रेड ब्लड सेल दे मूव वन बाय वन, और sickle shape cells they can clog the small blood vessel. If that small blood vessel is part of the brain, it can cause stroke and ultimately brain damage. If it stucks in the heart, it can cause heart attack. If it stucks in the kidney, it can cause kidney damage. You think about an organ
दिस इज गोइंग टू कॉज इट्स एक्शन। ब्रेन डैमेज होगा या पैरालिसिस होगी या मेंटल एक्टिविटी इम्पेयर्ड हो जाएगी, किडनी फेलियर का चांस है, और अगर लंग्स की तरफ चले जाएं तो लंग्स में निमोनिया का चांस बन जाता है, और इसके अलावा rheumatism can also be there. So the point to tell you here is a single mutation does not cause a single effect. It is going to totally damage or totally affect the complete human body system. G, any questions so far about mutations? एकदम rheumatism के नॉनसेंस बारे में। सर नॉनसेंस म्यूटेशन तो एक दफा फिर बता दें, आपने क्या बताया था? ये नॉनसेंस का मतलब, अगर आपने जेनेटिक कोड पढ़ा है तो उसमें आपने पढ़ा हुआ है देयर आर 3 कोडॉन्स, जिनको हम टर्मिनेशन कोडॉन भी कहते हैं और जिनको हम नॉनसेंस कोडॉन भी कहते हैं। वो म्यूटेशन जो है दैट विल टर्न द जेनेटिक कोड इनटू द नॉनसेंस और टर्मिनेशन कोडॉन, और प्री मैच्योर टर्मिनेशन जो है वो होगी प्रोटीन की, इसलिए उसे जो है हम कहते हैं नॉनसेंस म्यूटेशन। सर नॉन सिनोनिमस भी? नॉन सिनोनिमस मीन्स, अगर ये जो मिसाल मैंने अभी दी है सिकल सेल एनीमिया की, प्रोटीन का स्ट्रक्चर चेंज हो गया, दिस इज नॉन सिनोनिमस म्यूटेशन। और रिमेटिज्म की अभी किसी ने बात की थी, दैट इज द पेन ऑफ जॉइंट्स एंड द कनेक्टिव टिश्यू। If you talk about the clogging of the small blood vessel, तो ultimately जो आपकी जो bones हैं, bone junctions हैं, they are as live cells as any other cell in the body, so they are also going to be affected, and वहाँ पे आपको rheumatism की problem का सामना करना पड़ सकता है। जी, any other सर question? ये सब सर ये जो आपने म्यूटेशंस पढ़ाई हैं सब, ये सोमैटिक सेल्स में होती हैं कि जर्म सेल्स में? ये सोमैटिक जितना सेल्स बड़ा की मैंने बात प्लांट। की, मैंने अभी तक जितनी भी बात की ये सोमैटिक सेल्स में बात की है, ठीक है। अगर ये जर्म सेल्स में होगी और उसके बाद जो है ये आगे पास ऑन होती है टू नेक्स्ट जनरेशन, तो दैट विल बी अ डिफरेंट स्टोरी, बट अभी तक जो बात की है दैट इज गोइंग टू बी इन सोमैटिक सेल। सर इतने ज़्यादा सोमैटिक सेल्स होते हैं तो एक दो सेल्स में अगर ये प्रॉब्लम होगी या तो क्या पूरी बॉडी पे इफेक्ट पड़ेगा? देखिए, अब अगर हम सिकल सेल एनीमिया की एग्जांपल लें ना, तो दिस इज नॉट सोमैटिक सेल म्यूटेशन, दिस कैन बी इन जर्म सेल, बिकॉज जब न्यू ऑर्गेनिज्म बनता है, जो भी सफरर जो पेशेंट जो है सिकल सेल एनीमिया से सफ़र कर रहा होता है, तो उसके जितने भी ब्लड सेल्स हैं दे आर गोइंग टू हैव दैट सेम प्रॉब्लम। दैट इंडिकेट्स कि ये जो प्रॉब्लम है ये ग्लोबिन जीन में है, और जितने भी ग्लोबिन जीन्स मौजूद हैं जितने सेल्स में, उनमें ये प्रॉब्लम है। सो दैट इज़ गोइंग टू बी वन कंडीशन। मैंने पहले बात की जो सोमैटिक सेल म्यूटेशंस हैं, ईदर सेल विल गो टुवर्ड्स डेथ, अगर वो डेथ की तरफ नहीं जाएगा तो वो लोकल एबनॉर्मेलिटी की तरफ जाएगा, और अगर म्यूटेशन एक म्यूटेशन आ जाए उसके बाद दूसरी आ जाए तीसरी आ जाए, तो देयर इज एन कैलकुलेशन कि अराउंड 15 to 20 या 40 to 50 म्यूटेशंस अगर अकोमुलेट हो जाए एक सिंगल सेल में, दैट सेल बिकम्स कार्सिनोजेनिक। सो अगेन, अभी हम रिपेयर मैकेनिज्म की बात पढ़ेंगे, देन यू विल गेट एन आइडिया कि म्यूटेशन हर वक्त हो रही होती हैं। आप अपने घर से निकल के यूनिवर्सिटी जाती हैं, इवन देन यू आर गेटिंग म्यूटेशन, बट दे रिमेन साइलेंट, दे रिमेन अनऑब्जर्व्ड, बिकॉज रिपेयर मैकेनिज्म दे आर गोइंग टू फिक्स इट। अगर रिपेयर मैकेनिज्म में कोई प्रॉब्लम है, देन यू विल सी देयर आर म्यूटेशन विच आर अपीयरिंग। और अगर आप लोग जो हैं वो कोई ऐसा केमिकल मुसलसल यूज़ कर रहे हैं विच कैन कॉज कांस्टेंट डिस्ट्रप्शन विद द स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए, तो वो फिर एक अलग स्टोरी बन जाती है। ओके जी, कमिंग टू रिपेयर मैकेनिज्म्स। देखिए, रिपेयर मैकेनिज्म्स आर प्रेजेंट विद इन द सेल्स, एवरी सेल कंटेन्स अ रिपेयर मैकेनिज्म। हम यहाँ पे जो रिपेयर मैकेनिज्म्स की बात करेंगे और उनका जो सोर्स जो म्यूटेशन रिपेयर के हवाले से बात करेंगे, मोस्टली दे आर बिकॉज ऑफ आयोनाइजिंग रेडिएशंस नंबर वन, और एनी बायोकेमिकल रिएक्शन विच इज़ पार्ट ऑफ द सेल्स मेटाबॉलिज्म, or even the thermodynamics of the cell. These are the internal factors are responsible for these mutations. एक म्यूटेशन जिसके बारे में हमने आगे दो डिफरेंट रिपेयर मैकेनिज्म्स की बात करनी है, दैट इज
pyrimidine dimers. Now, why these dimers are made? Because the cells are exposed to ionizing radiations, UV light. तो UV light जब expose DNA expose होता है, तो if you look at on this right side of the picture, you can see here these are two thymine dimers. Normally, thymine is making a double bond with the adenine, the complementary base pair. But in this particular scenario, what happens कि ये जो bonds हैं complementary base pairs के दरमियान ये break हो जाते हैं, और thymine जो है adjacent thymine they develop the bond among themselves. Now this is called as dimer, and this has to be repaired. अगर repair नहीं होगी, we will see shortly what will happen. Normally अगर हम warm blooded जो है वो animals की बात करें, there is per day rate of loss of approximately 10,000 bases. Okay, daily 10,000 nucleotides जो हैं, either they are lost from the DNA, but it doesn't mean it is lost. It means they are repaired within the DNA. Different repair systems का अगर नाम लूँ तो direct repair, nucleotide excision repair, base excision repair और mismatch repair और double strand breakage repair. हम इनमें से पहले चार की बात करेंगे सिर्फ. Mismatch repair की बात हम पहले कर चुके, but I will talk about those again. Direct repair or nucleotide excision repair जो है, this is meant for a repair of the dimers, thymine dimers. And base excision repair is basically a removal of the base. अभी फर्क देखते हैं इनमें क्या difference हो सकता है. Direct repair is meant to correct the thymine dimer errors. Now this is UV light, DNA is exposed. This is one thymine and this is the second thymine. You can see methyl group is present here, methyl group is present here. Once you expose it to the UV light, there is this appearance that double the forces of attractions are between the adjacent thymine. Direct repair means there will be no removal of the DNA of any nucleotide. There will be no endonuclease activity. There will be no polymerase activity. सिंपली क्या होगा कि इस एरर को डायरेक्टली रिपेयर कर दिया जाएगा. कोई ऐसा एंजाइम लेके आया जाएगा जो इस बॉन्डिंग को ब्रेक कर दे जो कि थायमिन डाइमर्स के दरमियान डेवलप हो गई है. And that enzyme is called as photolyase. As the name indicates, photo, that this enzyme gets activated by the white light. So this enzyme comes at its position, and under the influence of the white light, it is going to act. और यहाँ पे जो bonding develop हुई थी उसको ये remove कर देता है, and DNA goes back to normal. This is simple method जिसमें किसी किस्म की जो है वो रिपेयर में कोई नया न्यूक्लियोटाइड या एडिशन या डिलीशन नहीं हुई. ऑन द अदर हैंड, अब मैं अगर न्यूक्लियोटाइड एक्सचेंज रिपेयर की बात करूं, प्रॉब्लम इज सेम. NER, दिस इज फॉर्मेशन ऑफ थायमिन डाइमर एज अ रिजल्ट ऑफ UV एक्सपोजर. अब पिछली डायग्राम में तो जो शुगर फॉस्फेट बैकबोन है उसमें कोई असर आपको नहीं दिखाया गया. जब एडजेसेंट न्यूक्लियोटाइड्स दे डेवलप फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन, तो जो शुगर फॉस्फेट बैकबोन है वो अपने एक्सिस से जो है वो बाहर निकल जाती है. इस किस्म का एक जो है वो कैविटी बना लेती है, बल्ज बना लेती है. अब लेट्स सपोज हम इसको रिपेयर नहीं करते, देन व्हाट इज गोइंग टू हैपन? देन द थिंग्स विल बी, if this DNA is being replicated, enzyme will terminate the replication here because it will think that this is the end point of the template strand. और अगर ट्रांसक्रिप्शन हो रही है, again the same problem will be there. So पहले मैं briefly summary बताता हूँ, फिर डिटेल में बात करूँगा. So what is going to happen, that there will be endonuclease enzyme which will cleave the DNA before and after this thymine dimer, creating nicks. And then there will be polymerase enzyme which is repair enzyme. अगर हम इसकी बात करें प्रोकैरियोट्स की, this is polymerase 1. और अगर हम यूकैरियोट्स की बात करें, this is polymerase beta which is responsible for this repair function because it has both polymerase and exonuclease activity. So enzyme will come, remove the strand having the thymine dimer, and polymerase activity will work and will fill the gap. Then will come the ligase to connect the two
the nick over here. By this method, this nucleotide excision repair works. Now, agar this is like a generalized principle which is very common that happens in the genome. एक और लेवल है जिसके ऊपर इस किस्म की रिपेयर की जाती है, और वो लेवल है जो ट्रांसक्रिप्शन लेवल का जो रिपेयर है. अब होता क्या है, डिफरेंट जीन्स मौजूद हैं डीएनए में. सेल का फोकस उस जीन के ऊपर ज़्यादा है टू इंश्योर दैट जो प्रोटीन या आरएनए बन रहा है वो म्यूटेटेड आरएनए ना हो. सो ड्यूरिंग द प्रोसेस ट्रांसक्रिप्शन, एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है जिसको हम आगे चल के पढ़ेंगे ट्रांसक्रिप्शन के टॉपिक में, जिसको TF2H कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर 2H. This has the ability to look at any kind of mutation, and if there is mutation, then it will recruit all the enzymes or proteins required to fix this repair. So this is happening when transcription is ongoing. आप इसको इस तरह से बिलीव देख लीजिए. नंबर 2 पिक्चर देखिए, यहाँ पे आपके पास ट्रांसक्रिप्शन इज ऑनगोइंग and there we have this thymine dimer. Before the transcription machinery comes to this particular area, TF2H along with other enzyme is they are going to like endonuclease, जैसे मैंने पहले बात की है, they are going to cleave or give nicks to the DNA fragment. That fragment is going to be removed, and over here the polymerase epsilon or polymerase delta is going to come up to fill up this gap. This is happening during the transcription as a process. Now, this was the nucleotide excision repair. Now, the difference between nucleotide excision repair and base excision repair is, न्यूक्लियोटाइड एक्सचेंज रिपेयर में आपने देखा है कि जो म्यूटेटेड एरिया था वो, और उससे पहले और उससे बाद many न्यूक्लियोटाइड्स आर रिमूव्ड. बेस एक्सचेंज रिपेयर में न्यूक्लियोटाइड्स रिमूव नहीं होंगे, सिर्फ बेस रिमूव होगी. अगर आप न्यूक्लियोटाइड के स्ट्रक्चर पे जाएं, there is nitrogenous base, there is sugar, there is phosphate. Look at this picture. This is the example, one example of base excision repair, जिसमें एक एंजाइम है that identifies. अभी मैं बात करता हूँ कि कौन कौन से जो हैं वो न्यूक्लियोटाइड्स जो हैं वो यहाँ पे म्यूटेट हो सकते हैं. एक एग्जांपल है guanosine की. Guanosine can easily be modified because of the cellular reaction, and the example or its modified form can be referred as 8-oxyguanine. If you look at O is in superscript, that means this is a mutated guanosine. अब एक enzyme है that comes here and that is referred as glycosylase, DNA glycosylase. This enzyme reads the DNA template strand, and wherever the guanosine is there, G is there, it will push this G out of the double-stranded DNA. हमने पढ़ा था कि जितने भी न्यूक्लियोसाइड्स होते हैं they are with inside the sugar phosphate backbone. ये इसको पुश करके बाहर की तरफ लेके आएगा, and then this is the active site of the enzyme which is responsible to get the GO or oxyguanosine fix. अगर तो ये mutated nucleotide है then nucleoside है, it gets fixed over here. That is an indication that this is oxyguanosine that has to be removed. If you can see over here, it best fitted over in this active site. और अगर ये normal guanine है, it is not going to get fixed over here, it will be turned back to its position. So this is how to identify the oxyguanine versus from to discriminate the oxyguanine from the normal guanine. So this is only identification process, and the other type of mutation which can come at the base level, कि यहाँ पे आपके पास जो है यूरेसिल साइटोसिन की जगह के ऊपर आ सकता है. अब ये एक्चुअली दिस इज़ नॉट दैट यूरेसिल विच इज़ प्रेजेंट इन द सेल जो कि ट्रांसक्रिप्शन में जाके आरएनए में इस्तेमाल होता है. दिस इज़ अगेन
एज अ रिजल्ट ऑफ मॉडिफिकेशन। आप साइटोसिन का और यूरेसिल का स्ट्रक्चर देख लीजिए, देन यू विल फाइंड आउट कि कौन सा जो है केमिकल मॉडिफिकेशन साइटोसिन पे होएगी और तो वो यूरेसिल में कन्वर्ट होगा। एक तो उसमें जो है ना मिथाइल ग्रुप की एब्सेंस है, साइटोसिन में भी एब्सेंस है। दूसरा यहाँ पे अमाइनो ग्रुप और कीटो ग्रुप की जो है कोई ना मॉडिफिकेशन का क्वेश्चन है। Once this uracil is present over here, then again the enzyme glycosylase. अब glycosylase क्यों आता है? Because a uracil is attached with the कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट्स में जब मोनोमेरिक सबयूनिट्स आपस में कनेक्ट होते हैं तो बॉन्ड होता है, उसको ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कहते हैं। सो दिस इज द एंजाइम ग्लाइकोसाइलेज जो कि यूरेसिल और जो शुगर है उसके बॉन्ड के ऊपर इफेक्ट करता है। नाउ इफ यू लुक हियर, यूरेसिल इज मिसिंग, दैट इंडिकेट्स शुगर मौजूद है, phosphate मौजूद है, only nitrogenous base is gone. So this is the first step to remove the abnormal nitrogenous base. Then there comes the alkaline, then there comes this endonuclease. Endonuclease is going to remove that particular one nucleotide or that particular sugar and phosphate from the point of mutation. अब यहाँ पे आप देखिए पहले सिर्फ नाइट्रोजनस बेस रिमूव हुई थी, यहाँ पे जो है शुगर फॉस्फेट बैकबोन का जो बॉन्ड है उसको ब्रेक करने के बाद जो है शुगर और फॉस्फेट को रिमूव कर दिया गया। एंड देन देयर इज गोइंग टू बी पॉलीमरेज बीटा ओवर हियर which will add the complementary nucleotide, new nucleotide, that is C here, and then there comes the ligase 3 to connect these two strands. So the identification matters. Uracil is going to be identified because of its modification due to cellular reactions. Oxyguanosine is again going to be identified because of this particular enzyme which is present within the cell. और बेस एक्सीजन और न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन में डिफरेंस बता दिया। बेस एक्सीजन में सिर्फ बेस को पहले रिप्लेस किया जाता है, उसके बाद जो है रिपेयर की जाती है। और न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर में कंप्लीट के कंप्लीट न्यूक्लियोटाइड्स को रिप्लेस कर दिया जाता है। देन द नेक्स्ट मेथड इज मिसमैच रिपेयर, जिसके बारे में हम ड्यूरिंग रेप्लिकेशन बात कर चुके। अगर आपको याद है हमने बात की थी कि अगर टेम्पलेट स्टैंड ड्यूरिंग रेप्लिकेशन डॉटर स्टैंड के ऊपर कोई जो है वो रॉन्ग न्यूक्लियोटाइड आके इनकॉर्पोरेट हो जाए तो डीएनए पॉलीमरेज की जो अपनी प्रूफ रीडिंग एबिलिटी होती है वो प्रूफ रीडिंग एबिलिटी स्टॉप्स इट फ्रॉम दिस पर्टिकुलर पॉइंट, लेट इट गो फॉर 3 to 5 एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी, इस न्यूक्लियोटाइड को रिमूव करती है and then again continue the process of replication. So this is the repair mechanism which is referred as mismatching repair. So this is all about repair mechanisms, different types. If you have any question, or let me talk about one more slide, then you are free to ask anything from this lecture. This was about micromutations only. Now the macromutations, I'm not going to talk about the repair mechanism for macromutations because I believe macromutations के लिए कोई repair mechanism exist नहीं करते. It deals with the loss of chromosome or the problem at the chromosomal level. We can divide them into 4 different types: deletion and duplication, inversion, and translocation. If you look at deletion, this is one chromosome having so many genes. A complete chunk containing 2 genes from the chromosome is lost. So no repair mechanism exists which can bring these 2 genes back. Similarly, duplication of gene, this duplication within the same arm happens that a set of gene gets duplicated. Now this is going to create trouble because अगर ये जीन जी है जो इसका रेगुलेटरी एलिमेंट इस पर्टिकुलर रीजन में मौजूद है तो इसकी एक्टिविटी के ऊपर जाके असर होगा. Then there comes the inversion. Sequence of genes is going to be inverted at the same position that पहले जीन E मौजूद था, F बाद में था, the sequence gets inverted. और अगर ये inverted sequence permanently block भी कर सकता है और permanently switch on भी कर सकता है जीन expression को. And the last type is the translocation. ट्रांसलोकेशन जो है वो विद इन द सेम क्रोमोसोम भी हो सकती है जीन्स की या सेगमेंट ऑफ डीएनए की,
or it can be to a different chromosome. So within the same chromosome in the different arm, or it can go to different chromosome to translocate a set of genes or one gene only. So this is about the macromutations. If you have any question about the repair mechanisms, you can ask. एक्सक्यूज मी सर, जी, सर NER का बता दें काइंडली, बिल्कुल भी समझ नहीं आई उसकी। NER न्यूक्लियर एक्सीजन रिपेयर। जी आपने सर। थायमीन डाइमर की रिपेयर नहीं पढ़ी बीएससी में, कि कैसे जो है वो रिपेयर की जाती है? थायमीन डाइमर की समझ आ गई थी? जी सर, शुरू में उसकी आई है थायमिन डाइमर। थायमीन डाइमर कैसे बनते हैं? अगर आप सुबह उठ के धूप में बाहर निकल जाएं तो आपकी जो है स्किन सेल्स जो है उनमें थायमीन डाइमर बनना शुरू हो जाएंगे। आप अगर इन डाइमर्स को रिपेयर ना करें और ये मुसलसल अकोमोडेट होते रहे तो दे विल लीड टुवर्ड्स स्किन कैंसर डेवलपमेंट। मैंने एक डिजीज़ का नाम लिया था अभी थोड़ी देर पहले, जीरो डर्मा पिगमेंटोसम। ये लिख लीजिए आप लोग, जीरो डर्मा पिगमेंटोसम। ठीक है, इसके बारे में आप पढ़ेंगे। जो बुक है उसमें भी ह्यूमन पर्सपेक्टिव के सेगमेंट में मौजूद है, ये चैप्टर नंबर 13 के लास्ट कुछ पेजेस पे ह्यूमन पर्सपेक्टिव के नाम से। अगर थायमीन डाइमर्स को रिपेयर नहीं किया जाता तो ये जो है स्किन कैंसर को की तरफ जाती है। अब थायमीन डाइमर्स को रिपेयर करने के लिए जो हमारे पास मैकेनिज़म्स मौजूद हैं, हमने उनकी बात की थी। मैंने दो डिफरेंट मैकेनिज़म्स की बात की है। एक मैकेनिज़्म जो है वो डायरेक्ट रिपेयर बात की है। आई होप कि इसकी आपको समझ आई है कि एंजाइम आएगा फोटोलाइजेज और लाइट की मौजूदगी में एक्टिवेट होगा और इस बॉन्ड को ब्रेक कर देगा और डीएनए गोज बैक टू नॉर्मल पोजीशन। जी दूसरी जो जी है, सर, ये ठीक है, जो एनईआर की बात की है, पर्पस उसमें सेम है कि थायमीन डाइमर को रिपेयर करना है। और वो रिपेयर क्या होगा? एज अ नेम इंडिकेट, एक्सीजन, पहले उस सेगमेंट को एक्साइज करके रिमूव किया जाएगा और उसकी जगह पे नया सेगमेंट सिंथेसाइज किया जाएगा। अब ये दो तरीके से होती है। एक तरीका जो ग्लोबल जीनोमिक पाथवे है इज रिलेटिवली स्लो, जो पूरे डीएनए स्ट्रैंड में कहीं पे भी इस किस्म का जो है वो थायमीन डाइमर बनता है तो उसको रिपेयर करती है। और उसकी जनरलाइज डिस्क्रिप्शन मैंने आपको इस पिक्चर में दी कि कैसे एंडोन्यूक्लियस पहले अपना काम करेगा, उसके बाद डीएनए पॉलीमरेज आएगा, उसके बाद लाइगेज आएगा। यहाँ तक बात क्लियर है? जी सर, समझ आ गया। जो ट्रांसक्रिप्शन कपल्ड पाथवे की बात है उसमें एक नई चीज़ ऐड की थी कि ट्रांसक्रिप्शन कपल्ड पाथवे में ट्रांसक्रिप्शन एक दिस इज जस्ट लाइक द ट्रेन ट्रैक। आपके पास पीछे से ट्रेन चलती आ रही है जिसको मैं कह देता हूँ ट्रांसक्रिप्शन मशीनरी। ट्रांसक्रिप्शन मीन्स आरएनए ट्रांसक्राइब होता आ रहा है और आगे चेक करता आ रहा है कि आगे कहीं पे म्यूटेशन तो नहीं है। और वो फंक्शन किसका है? वो फंक्शन है TF2H का। TF2H का मैंने अभी सिर्फ आपको एक ही फंक्शन बताया, दैट दिस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर आइडेंटिफिकेशन ऑफ एनी म्यूटेशन इन द डीएनए। अगर मैं इसके बारे में थोड़ा सा और बता दूं ताकि आपको आइडिया हो जाए, TF2H जो ट्रांसक्रिप्शन मशीनरी उसमें सबसे आगे मौजूद होता है। इसका एक एडिशनल फंक्शन ये होता है कि ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को सेपरेट करता है ताकि टेम्पलेट स्टैंड आरएनए ट्रांसक्रिप्शन के लिए अवेलेबल हो जाए। सो एक तो ये ट्रांसक्रिप्शन को लीड कर रहा होता है, नंबर टू के ऊपर ये आने वाले जितने न्यूक्लियोटाइड्स हैं उनको स्टडी कर रहा होता है इफ़ दे आर मेकिंग एनी डाइमर और नॉट। इफ़ दे मेक अप द डाइमर देन इट टेक्स इट्स एक्शन। और इसके लिए फिर ये जो है अपना अपने इसकी जो दो सब यूनिट्स हैं, दे आर गोइंग टू टेक देयर रोल इन इट। और उसके बाद वही एक्टिविटी के एंडोन्यूक्लियस आएगा, वो क्लीव करेगा। यहाँ पे स्टेप नंबर 3 में आपको विजिबल है, निक्स बनाएगा, देन दिस सेगमेंट इज रिमूव्ड एंड द गैप इज फिल्ड बाय द पॉलीमरेज एंड इज लिंक्ड अप बाय द ligase. The only thing is situation dependent रिपेयर मैकेनिज्म। एक जनरल रिपेयर है, दूसरी ड्यूरिंग द ट्रांसक्रिप्शन रिपेयर है। ओके सर, क्लियर है। जी, नेक्स्ट, एनी अदर क्वेश्चन? सर ये नॉनसेंस और नॉनसेंस में म्यूटेशन में फर्क बताइएगा जरा। नॉनसेंस म्यूटेशन का मतलब है कि जिस पॉइंट के ऊपर म्यूटेशन आएगी ना वहाँ से आगे प्रोटीन सिंथेसिस स्टॉप हो जाएगी।
वो नॉन सेंस कोडॉन में कन्वर्ट हो जाएगी, दैट पर्टिकुलर जेनेटिक कोड। नॉन सिनोनिमस जो है उसका मतलब ये है कि जैसे ये सिकल सेल एनीमिया की एग्जांपल दी है, म्यूटेशन हुई जहाँ पे ग्लूटामेट था वहाँ पे जो है वो वेलिन अमाइनो एसिड आ गया, मींस चेंज ऑफ अमाइनो एसिड। अगर हम एग्जांपल ले लें कि उस पर्टिकुलर सेगमेंट ने एक आरएनए कोड किया है, उस आरएनए ने 300 अमाइनो एसिड्स की प्रोटीन बनानी है। अगर तो 300 अमाइनो एसिड की प्रोटीन बनती है म्यूटेशन के बाद और अमाइनो एसिड सीक्वेंस चेंज नहीं होता, दैट इज सिनोनिमस म्यूटेशन। अगर उस पर्टिकुलर प्रोटीन में एक अमाइनो एसिड चेंज हो जाता है, देन दैट म्यूटेशन इज नॉन सिनोनिमस म्यूटेशन। और अगर 100 अमाइनो एसिड की प्रोटीन बनने की बजाय 40 अमाइनो एसिड की बनती है, 50 की बनती है, 60 की बनती है, 70 की बनती है, दैट मीन्स ट्रांसलेशन या प्रोटीन सिंथेसिस पहले टर्मिनेट हो गई, विच इज़ नॉन सिनोनिमस नॉन सेंस म्यूटेशन की वजह से ऐसे हुआ। ठीक है जी। और अभी किसी ने एक सवाल किया था इंटरजीनिक, इंटरजीनिक म्यूटेशंस कह लें या इंटरजीनिक रीजन कह लें, ये हमारे नेक्स्ट टॉपिक्स हैं, उनमें जाके बात होगी कि दो जीन्स जो हैं उनके दरमियान में जो डीएनए होता है उसको इंटरजीनिक डीएनए कहते हैं। और जो मैंने अभी म्यूटेशंस की बात की है, दिस इज वी जस्ट स्पोक अबाउट दोज म्यूटेशन विच टेक्स प्लेस इन द जीनोमिक एरियाज, क्योंकि हमारा कंसर्न होता है प्रोटीन म्यूटेशन, प्रोटीन मॉडिफिकेशन के हवाले से। अगर हम वायरस के हवाले से को रिलेट करें तो इट इज़ नॉट ऑलवेज मैंडेटरी कि आपका जो वायरल लाइसोजेनिक साइकिल है कि वो डीएनए वायरल जीनोम को जो है वो किसी जीन में जाके इंसर्ट करे। there is possibility कि viral nucleic acid can get entered or can become part of the DNA or human chromosome in the intergenic regions। अब अगर दो जीन्स में पहले 20,000 न्यूक्लियोटाइड मौजूद हैं और उनमें आके वायरल न्यूक्लिक एसिड इनकॉर्पोरेट कर गया है, वायरल न्यूक्लिक एसिड 6000 बेस पेयर का न्यूक्लिक एसिड है, तो आफ्टर दिस म्यूटेशन the intergenic DNA between gene A and B, the length will be 26,000 base pairs। So अगर हम अर्ली ह्यूमन बीइंग का जीनोम देखें और आज की ह्यूमन बीइंग का जीनोम कंपेयर करें, we will see that there are so many segments in the modern human being's genome which is not present in the early human, and it is believed that this additional DNA which is in the modern human's genome, that is the viral DNA which over the course of evolution or over the course of time became part of this human genome, and the size of the human DNA increased। जी, क्वेश्चन का आंसर मिल गया आपको?